وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. اور کہہ دے حق آ گیا اور باطل بھاگ گیا، یقیناً باطل بھاگ جانے والا ہی ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم ناظرین، خاکسار ڈاکٹر محمد یحییٰ فیضان ختم نبوت گروپ کی جانب سے ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہے. پیارے بھائیو، اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ہمیں واضح طور پر یہ تعلیم دیتا ہے کہ ہم تمام مسلمان جو ہیں وہ راستی اور انصاف کے ساتھ گواہی دینے والے بن جائیں، اور اللہ تعالیٰ نے یہ واضح طور پر یہ حکم دیا ہے کہ کسی قوم کی دعوت تمہیں خلاف عدل پر آمادہ نہ کر دے. پھر فرمایا عدل کیا کرو. اور اس کے بعد پیارے بھائیو، اللہ تعالیٰ نے باقاعدہ طور پر یہ تنبیہ کی ہے کہ جن لوگوں نے کفر کیا اور ہمارے احکام کو جھٹلایا، یعنی یہ جو احکام اللہ تعالیٰ نے دیے ہیں وہ دوزخی ہیں. تو پیارے بھائیو، جہاں تک انصاف اور عدل کی بات ہے، اس طرح اور اس قدر اسلام نے زور دیا ہے، لیکن بڑی ہی بدقسمتی کی بات ہے کہ آج کل کے جو نام نہاد مولوی ہیں، یہ اس طرح کے مولوی مولوی بشر شاہ جیسے، ان کو لگتا ہے انہوں نے کبھی قرآن پاک پڑھا ہی نہیں، ان کو پتہ ہی نہیں. یہ دن رات جماعت احمدیہ کی دشمنی میں جھوٹ بولتے ہیں، عدل کا خون کرتے ہیں، انصاف کا خون کرتے ہیں، اور اپنے ساتھ دوسرے احباب کو بھی اسی گناہ میں شریک کرواتے ہیں. حال ہی میں، جیسا کہ آپ دوستوں کو علم ہے، ان مولوی صاحب نے، جن مولوی صاحب کو دیکھ کر حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ فقرہ یاد آ جایا کرتا ہے کہ اے بد ذات فرقہ مولویاں، تو یہ ان کا تعلق اس فرقہ سے ہے. دراصل یہ مولوی صاحب جو ہیں، انہوں نے حالیہ پیارے بھائیو، جس طرح کہ ہم کہہ رہے تھے، یہ فہد نعمان صاحب ہیں، ان کے ساتھ مل کر 3 ویڈیوز اپلوڈ کی ہیں، جن ویڈیوز میں پیارے بھائیو محض احمدیت کی دشمنی میں خوب جھوٹ بولے ہیں، اور ہم نے محض اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ ان کے جھوٹوں کو اپنی ویڈیوز میں بیان کیا ہے. اور جہاں تک ان دونوں احباب کا تعلق ہے، یہ تو اس قدر جھوٹے اور ثابت ہو چکے ہیں، یہ صاحب اس قدر بد کردار خود اپنے آپ کو مان چکے ہیں کہ ان دونوں کی کسی بھی بات کا ہمیں اب جواب دینے کی ضرورت ہی نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ جو شخص خود جھوٹا ثابت ہو گیا، اس کی گواہی ہی اس قابل نہیں کہ اس کو قبول کیا جائے. ٹھیک ہے جی. اسی لیے پیارے بھائیو، یہ جو تیسری ویڈیو انہوں نے اپلوڈ کی ہے کل، اور وہی جو گندے اعتراضات جو ہیں وہ دہرائے ہیں، ہمیں کوئی ضرورت ہی نہیں اس ویڈیو کا جواب دینے کی. کیوں؟ اس لیے کہ جب یہ گندے صاحب ہیں، بد کردار ہیں، اور یہ جھوٹے ہیں یہ دونوں، تو ایسے اور ہم نے الحمدللہ پبلک کو یہ ثابت کر دیا ہے، تو ان دونوں کا تو الحمدللہ کسی بھی بات کا جواب دینے کی ہمیں ضرورت ہی نہیں. اسلام کی تعلیم ہمیں یہی ہے. البتہ پیارے بھائیو، ان دونوں نے اپنے ساتھ ان صاحب کو بھی کچھ حد تک اب چونکہ ملایا ہے، اور ہمارے بارے میں یہ تاثر دینے کی کوشش کی ہے کہ گویا ہم نے اس ویڈیو میں کوئی جھوٹ بولے ہیں، تو یہ ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم عوام کو اصل حالات بتلائیں، تاکہ آپ لوگوں کو پتہ چل سکے کہ بڑی بڑی پگڑیاں باندھنے والے ہیں جی، یہ بھی دیکھیں، پگڑ دیکھیں ان کا، پگڑ انصاف کا، اور ان کا پگڑ دیکھیں، اور اپنے آپ کو ہمارے پیارے نبی آ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف منسوب کرنے والے لوگ یہ اندر سے کس قدر کھوکھلے ہیں، اور ان کا دراصل اسلام سے کوئی تعلق نہیں. یہ اسلام کی اس واضح تعلیم کو کس طرح سے، اس تعلیم کو بھلاتے ہیں اور اس تعلیم کا خون کرتے ہیں، اور دراصل یہی وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ وہ دوزخی ہیں.
अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह। प्यारे भैया, हुआ कुछ इस तरह कि इन दोनों झूठों ने, ये जो मौलवी मुबशर शाह साहब और ये फहद नुमान साहब, इन्होंने एक बहुत बड़ा झूठ रव्वा के बारे में बोला। मौलवी साहब जो थे, इन्होंने एक दावा किया और फहद नुमान साहब को बतौर जो है वो गवाह के पेश किया। पहले वो झूठ हम आपको सुनवाते हैं कि आपको शायद पता है कि नहीं कि ये रबुआ पाकिस्तान का जो है ना एक दूसरा हीरा मंडी है कि आपको शायद पता है कि नहीं कि ये रबुआ पाकिस्तान का जो है ना एक दूसरा हीरा मंडी है। हीरा मंडी क्या पता है आपको कि इसके अंदर क्या होता है फहद भाई? बिल्कुल इसी तरह है, बताए ना फहद भाई हीरा मंडी में क्या होता है? जी बिल्कुल, हीरा मंडी में रहते थे तो हमें पता ही होना है कि हीरा मंडी क्या होता है। हाँ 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 हाँ, अच्छा हीरा मंडी में तो आप रहते हैं, ठीक है, बिल्कुल आपका जवाब तो बिल्कुल ठीक है। जी प्यारे भाइयों, तो ये था जनाब इन मौलवी साहब का वो झूठा इल्ज़ाम। तो हमने ये सोचते हुए कि चूंकि इन्होंने फहद नुमान साहब को बतौर अपने गवाह के पेश किया है, जो कि रव्वा के जो हैं वो पुराने रहायशी हैं, हमने सोचा कि क्यों ना हम भी रव्वा के एक पुराने रहायशी, जो कि अब इन्हीं की तरह के, इन मौलवी साहब की तरह के ही मुजाहिद ख़त्म नबूवत हैं और जो कि बड़ा कहा करते हैं कि जनाब मैं सच बोलता हूँ, मैं सच बोलता हूँ, हमने सोचा हम उनको फ़ोन करके उनसे जनाब ये पूछते हैं कि उनका इस बारे में क्या ख्याल है। चुनांचे प्यारे भाइयों, हमने उनको दो दिन पहले फ़ोन किया और अब देखें कितने शर्म की बात है, हमने उनसे सच नहीं निकलवाना था, लेकिन सच निकलवाने के लिए भी देखें इन लोगों से कितने पापड़ बेलने पड़ते हैं। हमें उनको कहने को कहना पड़ा जी हल्फिया बयान दें, बावजू होके बयान दें, यानी कि ये हालत है इन मुजाहिदीन ख़त्म नबूवत की जो है घटिया मेयारों की, कि हमें ये होता है कि इन लोगों ने झूठ ही ना कहीं बोलते हैं। ये सुने ज़रा। लेकिन बात ये है कि मुझे हल्फिया बात एक ना बात आपसे पूछवानी है, चाहे आप बुजू बावजू हो जाए या जो भी आप कहते हैं ना, अल्लाह खैर करे, पूछिए। वैसे मेरा ख्याल है मैं बावजू ही हूँ अल्लाह के फजल से। जी मेरे भाइयों, तो ये जो बावजू साहब थे जिनको हमने हल्फिया बयान लिया, जिनसे जिनको हमने हमें कस्में देनी पड़ी और तब जाके इन्होंने एक बयान दिया, उन्होंने कुछ मजीद भी अपने बारे में ये कहा है जी, बड़ा दावा किया, ये जरा सुने। डॉक्टर साहब, बात ये है कि अब आपने इतनी कस्में दी हैं तो वैसे भी मेरी आदत है मैं जो भी बात करता हूँ वो सच ही करता हूँ। जी मेरे भाइयों, हैं जी इनकी आदत है कि जी जो बात ये करते हैं ये सच करते हैं, और ले पता नहीं क्या हुआ जनाब एक दिन के अंदर अंदर ही यही शमसुद्दीन साहब जिन्होंने हमें सच बताया था वो अगले दिन ही अपने सच से जो कहते हैं ना झाग की तरह बैठ गए कि बंदा हैरान होता है कि ये कौन से मुसलमान हैं। बहरहाल इसके बाद जनाब हमारी किस्मत ये भी अच्छी थी प्यारे भाइयों, हैं जी, कि शमसुद्दीन साहब, ये लोग चूंकि ज़ाहरन तस्बियों पे पढ़ा जाते हैं कि मैंने इतनी तस्बियें पढ़ ली हैं, वो उस दिन कहीं तस्बी वगैरह भी पढ़ रहे थे। ये सुने ज़रा। जरूरत नहीं करते कि ना ऐसे मौके पे भी मैं सीधी बात कर दें। आप मुझे ये ना भी कहते ना, जी जी, आप मुझे ये ना भी कहते तो मैं अभी थोड़ी देर पहले बैठा हुआ ना, ये मेरे हाथ में छोटा सा काउंटर है, इसमें 454 मरतबा मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे सलातो सलाम भेजा है। जी जी अल्हम्दुलिल्लाह। जी मेरे भाइयों, तो ये जनाब उस दिन है जी हमारी किस्मत अच्छी थी कि इन्होंने 454 दफ़ा कहते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे सलातो सलाम भेजा है, लेकिन वो लगता है कि वो सलातो सलाम का असर सिर्फ चंद घंटे ही इनके ऊपर कायम रहा है, इसलिए कि ये बेचारे हैं जी दुनियादार मौलवी हज़रात तस्बियों के ऊपर गिन गिन के सलातो सलाम भेजते हैं। इसलिए तो हमारे हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया है कि वो अपने महबूब को याद करना तो क्या गिन गिन के करना जी। और चूंकि ये लोग बेचारे गिनती पे ज़्यादा तवज्जो देते हैं, इसलिए इनकी रूह पे उनका असर नहीं जाता। एक दिन के बाद यही साहब जो हैं उनका हबी हम आपको बताते हैं कि इन्होंने अल्लाह ताला माफ़ करे किस तरह की बातें की और अपने ही बातों से फिर गए। बहरहाल प्यारे भाइयों, पहले हम आपको ये सुनवाते हैं कि जब हमने इन शमसुद्दीन साहब को ये बताया
कि मुबशर शाह साहब रव्वा को पाकिस्तान की दूसरी हीरा मंडी कहते हैं या उनको रव्वा को हीरा मंडी कहते हैं, और इनसे पूछा कि आपका इस बारे में क्या ख्याल है, तो शमसुद्दीन साहब ने जो जवाब दिए वो हम आपको सुनवाते हैं ताकि आपको खूब अंदाज़ा हो जाए कि इन लोगों ने ये जो बाद में अगले दिन जो है वो मुबशर शाह साहब ने दावा किया है कि गोया डॉक्टर यहिया जो है वो ही कोई झूठी बात कर रहा है, शमसुद्दीन साहब ने तो कोई ऐसी बात की नहीं, ये इस अपने इस दावा में जो मौलवी मुबशर साहब हैं ये किस कदर झूठे हैं। बहरहाल ये सुने जी, तो उन्होंने इन्होंने इस तरह की बातें की हैं कि गोया नौजबिल्ला जो रब्बा है उसका माहौल जो है वो इतना गंदा है, वो तो अस्ताकुरल्ला वो तो यूं कह रहे थे जिस तरह रब्बा को, बल्कि उन्होंने कहा वो हीरा मंडी है अस्ताकुरल्ला, तो इसलिए मैं आपको पूछ रहा हूँ जी मेरे भाई, सुना आपने, इन्होंने कहा अस्ताकफिरुल्लाह, ठीक है जी, यानी कि उस बात को उस स्टेटमेंट को ये कह रहे हैं कि ये नहीं मानते, वरना इन्होंने अस्ताकफिरुल्लाह क्यों पढ़ा वहाँ पे। जी मेरे भाइयों ये आपने सुना, अब इसके बाद फिर हम आपको सुनवाते हैं कि इन मौलवी साहब ने क्या दावा किया था अपनी वीडियो में, क्या झूठा बयान दिया था कि आपको शायद पता है कि नहीं कि ये रब्बा पाकिस्तान का जो है ना एक दूसरा हीरा मंडी है, और उसके मुकाबले में शमसुद्दीन साहब ने क्या कहा सुने जरा। मैं तो इस बात की तहरीर नहीं करता कि वो नौजबिल्ला वहाँ पे हीरा मंडी खुली है या कोई है। जी मेरे भाइयों सुना, कहते हैं मैं इस बात की तायीद नहीं करता, ठीक है, जब एक शख्स तायीद नहीं करता तो इसका क्या मतलब है कि जिस शख्स ने वो बयान दिया है उस शख्स का बयान इनके नज़दीक वो झूठा है, वो गलत है, ठीक है जी। फिर आगे प्यारे भाइयों कुछ सेकंड बाद इन्होंने मज़ीद इस बारे में क्या कहा वो हम आपको सुनाते हैं। बात यह है कि मैं आपकी बात बिल्कुल ठीक है, मैं ज़ाती तौर पर बता देता हूँ, मुझे इसलिए भी हैरानगी हुई है उन साहब की जो फाद नमान साहब हैं उनकी बात पे, क्योंकि उनके मुताबिक भी उनकी वालदा मोहतरमा और उनकी बहन उनके भाई रब्बा में रहते हैं। अच्छा, हाँ जी, तो ऐसे शख्स को जिसकी फैमिली वहाँ पे रहती है और वो पूरी सोसाइटी को ये करार दे दे कि नौजुबिल्ला माजला वो कोई हीरा मंडी है, और तो बड़ी अजीब बात है। मैं तो सारे जुमरे में आ जाएंगे ना। हाँ जी, हाँ जी जी मेरे भाइयों सुना आपने, तो फिर इन्होंने ये देखे उफ कहा और बाकायदा इन्होंने उस बात को यानी कि रद्द किया है जो कि मुबशर शाह साहब और फहद रमान साहब ने रब्बा के बारे में इल्ज़ाम लगाया था कि आपको शायद पता है कि नहीं कि ये रब्बा पाकिस्तान का जो है ना एक दूसरा हीरा मंडी है। लेकिन मैं बड़े शौक में हूँ, मुझे बड़ी सख्त तकलीफ हुई है इस बात पे कि एक पूरी सोसाइटी को एक बंदा यूं करार दे दे। नहीं ऐसा नहीं है, क्या नहीं है, यानी कि रब्बा जो है वो खुदा ना खास्ता बिल्कुल ये बात दुरुस्त नहीं है कि वो कोई हीरा मंडी वहाँ पे है या उसको हीरा मंडी करार दिया जा सकता है। और फिर प्यारे भाइयों हमारी वीडियो के तकरीबन 15 मिनट पर इन्होंने वाज़े तौर पर ये कहा कि ये इस बात को मुकम्मल तौर पर रद्द करते हैं मौलवी मुबशर शाह के इस बयान को, सुने ज़रा। कि आपको शायद पता है कि नहीं कि ये रब्बा पाकिस्तान का जो है ना एक दूसरा हीरा मंडी है। आपका मेरा जो मजहबी इख्तलाफ है या जमात से है वो एक चल रहा है, मगर इस मामले में आप मुझसे पूछेंगे कि क्या ये बात दुरुस्त है कि वो हीरा मंडी या वो कोई इस किस्म का चकला शकला वाली बात है, तो मैं इसको टोटली रद्द करता हूँ। जी प्यारे भाइयों सुना, कहते हैं मैं इसको टोटली रद्द करता हूँ, ठीक है जी। और ना सिर्फ ये कि इन्होंने कहा कि मैं टोटली रद्द करता हूँ, इन्होंने बकायदा वहाँ पर ये कहा कि हमारे मौलवियों को भी यानी हमारे लोगों को भी इस तरह की बातें नहीं करनी चाहिए, सुने जरा। मैं तो ये दुआ कर दूँ अल्लाह ताला हमारे सब मुसलमानों को भी हदायत दे इस मामले में, मतलब हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेशक लोग काफर थे या वो मुशरिकीन मक्का थे,
अगर मेरा अपना दिन कहता है कि इस तरह की बातें उन्हों हमारे दीन में नहीं मिलती हमें। बिल्कुल ठीक बात है, बिल्कुल ठीक बात है जी मेरे भाइयों। तो आप देखें ये यहाँ पर ये शमसुद्दीन साहब किसके लिए हदायत की बात कर रहे हैं, जाहिर है उस शख्स के लिए, उन लोगों के लिए जिन्होंने इस तरह के बयान दिए, यानी कि मौलवी मुबशर शाह साहब और फहद नुमान साहब, और इनकी ये बात जो थी उस दिन ये बिल्कुल कुरान पाक की इस तालीम के ऐन मुताबिक है कि किसी कौम की ये दावत तुम्हें खिलाफ अदल पर आमादा ना कर दे। ठीक है जी। बहरहाल प्यारे भाइयों, हमने इनसे जब ये इंटरव्यू रिकॉर्ड किया तो उसके बाद हमने वो जो कॉल थी हमने वो अपलोड की और इस ये एक वीडियो जो थी उसकी सूरत में आप तक पहुंचाई। अब ये देखें प्यारे भाइयों, सीधी सादी बात है, इसमें कोई इतनी मुश्किल बात तो है नहीं कि किसी को समझना है। अगर जैद वो बकर के इल्ज़ाम को अदालत में मुकम्मल तौर पर रद्द कर दे तो मैं इसको टोटली रद्द करता हूँ। तो इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब ये होता है कि जैद के मुताबिक बकर का जो इल्ज़ाम है वो दुरुस्त नहीं है, यानी जैद ये समझता है कि बकर अपने इस इल्ज़ाम में झूठा है। जैद ये समझता है कि बकर ने ये जो इल्ज़ाम लगाया है इसने किज़्ब बयानी की है। ठीक है जी। मगर प्यारे भाइयों, ये जो मुजाहिदीन ख़त्मे नबूवत हैं इनके क्या कहने जी, ये तो पता नहीं कैसे मुजाहिद हैं जनाब, हैं बंदा क्या कहे हैं जी, बुजदली इनके ऊपर ख़त्म है। अब प्यारे भाइयों, हुआ ये कि हमारी उस वीडियो के अपलोड होने के कुछ घंटे बाद मौलवी मुबशर शाह साहब ने शमसुद्दीन साहब को फ़ोन कॉल की और वाजी शमसुद्दीन साहब, वही शमसुद्दीन साहब जो कह रहे थे कि जनाब ये हमेशा सच बोलते हैं, ये देखें क्या कह रहे थे। वैसे भी मेरी आदत है मैं जो भी बात करता हूँ वो सच ही करता हूँ। जी हैं जी, सच बोलते हैं जी, इन्होंने क्या बात है जी, इन्होंने कहते हैं कसम ना भी तुम मुझे कहते हैं तो फिर भी मैंने सच बोल देना था, मैं तो बोलता ही सच हूँ। लेकिन ये देखें जी क्या हुआ उस दिन, ओहो मुजाहिदीन ख़त्म नबूवत जो हैं वो मुजाहिद पुनः पता नहीं किधर निकल गया, अंदर से एक अजीब व गरीब बुजदल और मुनाफिक चीज़ निकली है, वो हम आपको सुनवाते हैं। मतलब ये जी तो वो शाम को तासुर ये दिया है कि जी ये शमसुद्दीन भाई ने जो है ना हल्फिया बयान दे दिया है कि ये मुसलमानों का ये जो मौलवी है ना मुफ्ती मुबशर शाह ये कजाब है, झूठा है। तो हालांकि आपकी काल के अंदर ऐसा कुछ भी नहीं है, वो मैंने सुन भी ली है। बहरहाल प्यारे भाइयों, इसके बाद मौलवी मुबशर शाह साहब जो हैं है जी, इन्होंने जब लगता है कि शमसुद्दीन साहब के ऊपर प्रेशर प्रूशर डाला, देखें जी अब ये जो शमसुद्दीन साहब वो क्या फरमाते हैं, सुने जरा। उन्होंने मुझे पूछा कि आपकी अम्मी अबू सारे वहाँ रहते हैं जी, जी आप भी वहाँ रहे हैं, 20-30 साल आपका दावा है, आपके बहन सारे कुछ आपके घर वाले भी, तो क्या आप बताइए कि वो जो जगह है वो हीरा मंडी है या नहीं। मैंने कहा नहीं, मैं तो उसको हीरा मंडी नहीं कह सकता। जी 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 प्यारे भाइयों, अब ये देखें यहाँ पर जब ये माने कि मैं तो इसको हीरा मंडी नहीं कह सकता, तो यही हमने अपनी वीडियो में बयान किया है, यही बात हमने अपनी वीडियो में बयान की है। अब ये इनका ये कहना कि मैं हीरा मंडी नहीं कह सकता, तो जाहिर है इसका मंतकी नतीजा क्या है कि जिस शख्स ने उसको हीरा मंडी कहा है कि आपको शायद पता है कि नहीं कि ये रबुआ पाकिस्तान का जो है ना एक दूसरा हीरा मंडी है, उस शख्स ने गलत बयानी की है, उस शख्स ने झूठ बोला है, उस शख्स ने किस बयानी की है। ठीक है जी। क्यों? क्योंकि ये तो रबुआ के रहायशी रहे हैं। लेकिन आपको ये सुनकर शायद हैरानगी हो, हमें तो नहीं हुई। इन्होंने जनाब आगे ये देखें जी, बजाय इसके कि इन मौलवी साहब को कहते कि मौलवी साहब आपको कुछ हया करनी चाहिए, आपने क्यों झूठ बोला है। ठीक है जी। इस्लाम तो हमें इस तरह के झूठ बोलने की इजाज़त ही नहीं देता।
ठीक है, बजाय इसके कि ये कहते शम्सुद्दीन साहब जनाब इन्होंने देखे प्यारे भाइयों, और मुजाहिद खतबे नबूवत साहब ये फरमाते हैं, बस मैंने जब आपका जिक्र आया तो मैंने आपको ये कहा है कि मुफ्ती मुबशर शाहब दामद बरकात हूँ, तो मेरे ख्याल इसके बाद तो सवाल रह ही नहीं जाता। बिल्कुल जी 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 जी, कहते हैं जी मैंने आपको दामद बरकात हूँ कहा है, अब पता नहीं ये इस बात का किस तरह से जवाब आ गया, एक शख्स के बारे में ये कहा जाए कि उसकी जो बात है मैं उसको मुकम्मल तौर पर रद्द करता हूँ, ये दुरुस्त नहीं है, ये कहा जाए कि ऐसा नहीं है, और फिर उसको जितना मर्जी आप दामद बरकातो हुम कहते रहें, और भी बात तो ये है कि जो इस शख्स ने बयान दिया है वो सच्चा है या झूठा है, आपने बता दिया कि आप रद्द करते हैं गोया के वो झूठा है, अब ये अजीबो गरीब लोगों के बहाने होते हैं प्यारे भाइयों, यानी कि इस्लाम तो लगता है इनके करीब से भी नहीं गुजरा। बहरहाल प्यारे भाइयों, इसके बाद इन शम्सुद्दीन साहेब ने अजीबो गरीब एक बात की, बड़ी हंसी आएगी आपको वो बात सुनकर, वो जरा सुने। नहीं नहीं, मेरा जो मौकफ है ना, मेरा मौकफ आपके बारे में नहीं है जी जी, मेरा मौकफ किसी के बारे में नहीं है, मेरा मौकफ इसका है कि हर मुआशरे में अच्छे बुरे लोग मौजूद हैं। बिल्कुल ठीक है, अच्छा शम्स भाई जी, प्यारे भाइयों ये देखें, मेरा मौकफ आपके बारे में नहीं है कहते हैं, यानी देखें इतने बुज़दल लोग हैं सच नहीं बोल सके हैं जी, और फिर कहते हैं कि मेरा मौकफ ये है कि हर मुआशरे में जो है वो अच्छे बुरे लोग होते हैं, और जनाब हमने आपको ये सवाल नहीं पूछा था शम्सुद्दीन साहब, हमने तो आपको डायरेक्ट सवाल पूछा था ये, और प्यारे भाइयों हमने आपके बार बार हमने वो बात आपको सुनवाई, हमने इनको ये पूछा था कि मौलवी मुबशर शाह साहब ने और फहद नुमान ने रवा को नौज़बिल्लाह माज़अल्लाह हीरा मंडी करार दिया है, इसके ऊपर आपका क्या मौकफ है, ठीक है जी, तो इन्होंने कहा था नहीं मैं रद्द करता हूँ, तो मैं इसको टोटली रद्द करता हूँ, मेरी बात है, तो मैं इसको टोटली रद्द करता हूँ, लेकिन ये देखें और लगता है वो जो 454 दफ़ा जनाब इन्होंने वो तस्बीह पढ़ी थी वो सिर्फ एक दिन ही चली है बाजारों की, क्योंकि अंदर से ये अहबाब खोखले होते हैं, सिर्फ दावी करते हैं, बड़े जनाब हम मुत्तकी हैं, अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह, कोई शख्स प्यारे भाइयों किस तरह हो सकता है कि वो मुत्तकी हो और कुरान पाक जो है उसको मानता हो, अल्लाह से डरता हो, इंसानों से ना डरता हो, अल्लाह से डरता हो, और वो किसी कौम की महज अदावत की वजह से खिलाफ़े अदल बातें करने लगे, मुनाफकाना जो है वो जवाब देता रहे, अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह, लेकिन आप देख लें मुजाहिदीन ख़त्मे नबूवत का ये हाल है। और फिर प्यारे भाइयों ये देखें जी, वही शम्सुद्दीन साहब जो कि एक दिन पहले कह रहे थे कि वो इनकी बात को रद्द करते हैं, यानी इनके बयान को रद्द करते हैं, और इन्होंने ये कहा था कि इस तरह की बातें नहीं करनी चाहिए, जब ये मौका आया कि इस्लाम की तालीम जो है और इन तक पहुंचाते और इनकी बाकायदा तरबियत करते हैं इन मौलवी साहब की जो कि दिन रात झूठ बोलते हैं, तो देखें जी शम्सुद्दीन साहब क्या फरमा रहे हैं जी, मुजाहिद खत्मे नबूवत सुने जरा। तो बाकी रहा आपकी जात तो वो मेरे अल्फाज ही आपको बता रहे हैं कि मेरे दिल में आपकी कितनी इज्जत है ना। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, हमारी देखे हम तो मुसलमानों की तो आपस में प्यार मोहब्बत ही बड़ा होता है, ये तो जलील लोग हैं ये तो जी प्यारे भाइयों हैं जी, ये देखा जी शम्सुद्दीन साहब किस तरह झाग की तरह बैठे हैं, और ये जो इन्होंने कहा कि मुसलमानों में प्यार मोहब्बत ही बड़ा होता है, लगता है मौलवी मुबशर शाह साहब ने आला हजरत के फतवे नहीं पढ़े जी, हैं जी आला हजरत ने जो मुसलमानों के साथ जो हशर किया मुसलमानों का, तौबा तौबा, उनको इसको काफर उसको काफर उसको जलील उसको खंजीर, और फलाने को कह दिया कि वो तो जानवरों के साथ भी निकाह करे तो नहीं होता, अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह, तो ये पता नहीं कौन से मुसलमानों की बातें कर रहे हैं। बहरहाल ये हमारी आज की वीडियो का मौजू नहीं है प्यारे भाइयों, लेकिन हम आपको ये बताएं ये जो शम्सुद्दीन साहब हैं इन्होंने बेचारों ने हाय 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 एक हल्की सी कोशिश की प्यारे भाइयों मौलवी मुबशर शाह साहब को थोड़ी सी तरबियत करने की, वो सुने
लेकिन आप ये देखेंगे कि इन में हम आपको आपको बतलाना और दिखलाना ये चाहते हैं कि इन साहिब में भी ये आजकल के जो मुजाहिदीन ख़त्म नबूवत हैं, जो गैरअमदी मुसलमान हैं, सरकारी मुसलमान हैं, इनमें बस इतना ही इनका ज़मीर होता है और इनमें बस इतनी ही जरूरत होती है, दावे बड़े बड़े करते हैं। मगर मगर मेरा ये मौकफ है और भरपूर मैं हर एक को ये कहता हूँ, जहाँ ध्यान करता हूँ कि मिर्ज़ा कादियानी की खातर ना हमें झूठ नहीं बोलना। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है जी मेरे भाइयों, कहते हैं मिर्ज़ा कादियानी की खातर हमने झूठ नहीं बोलना। सवाल ये है कि यहाँ पर शमसुद्दीन साहब किसको ये कह रहे हैं कि मिर्ज़ा कादियानी की खातिर हमने झूठ नहीं बोलना। ज़ाहिर है ये मौलवी मुबशर शाह साहब को ये पैगाम देने की इन्होंने हल्की सी कोशिश की कि मौलवी साहब ये जो आपने इल्ज़ाम लगाया था ये झूठा था, हमने झूठ नहीं बोलना, मेरा ये मौक़फ़ है। लेकिन देखें जी, इसके बाद इनका ये मौक़फ़ जिस तरह हमने कहा है ना, किस तरह जाग की तरह बैठा है। ये ऐसे मुजाहिद हैं, सुने ज़रा। उसकी तो किताबें भरी पड़ी है, जब उस वो अपनी किताबों के जरिए से ही झूठा साबित हो रहा है, तो हमें अपनी तरफ से बात। वो तो आपने भी सुना कि जब मैं वीडियो बनाता हूँ तो मैं यही कहता जी भैर भाइयो है जी। तो ये इनकी इखलाकी जरूरत है। अभी ये बात कर रहे थे कि अल्लाह ताला जो है वो हमारे से पूछेंगे, ठीक बात कर रहे थे, लेकिन एक सेकंड के अंदर अंदर इन साहब को अल्लाह ताला भूल गया और ये जो कह रहे थे कि हमने झूठ नहीं बोलना, मेरा ये मौक़फ़ है, मिर्ज़ा कादियानी की खातर हमने झूठ नहीं बोलना वरना अल्लाह ताला हमें पूछेगा, वो सारी बातें जो जनाब छोड़ छाड़ के ये इन मौलवी साहब के साथ इन्हीं की बोली बोलना शुरू हो गए। तो जनाब ये है मुजाहिदीन ख़त्म नबूवत का इस्लाम, वो इस्लाम अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह, अब जो जिस इस्लाम का हमारे प्यारे इस्लाम से कोई तल्लक नहीं है, वो इस्लाम जिसको जो कि कुरान पाक ने हमें बतलाया है, क्या कहा है कि किसी कौम की दावत तुम्हें खिलाफ अदल पर आमादा ना कर दे, अदल किया करो, क्या अदल किया करो, रास्ती और इंसाफ के साथ गवाही देने वाले बन जाओ। ठीक है जी। तो प्यारे भाइयों, हमने आपको हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस मुबारका के मुताबिक, जिसमें ये वाज़े तौर पर हमारे प्यारे नबी ने फरमाया है कि मुसलमान कज़ाब नहीं हो सकता, हमने अपनी गुज़श्ता वीडियोस में आपको ये साबित किया था कि मौलवी मुबशर शाह साहब भी कज़ाब हैं, फ़हद नुमान साहब भी कज़ाब हैं। अब आपने ये देख लिया, ये जो तीसरी शख्सियत जो है वो अब इन्वॉल्व हुई है, यानी शमसुद्दीन साहब, अब इनका फ़ैसला हम आपके ऊपर छोड़ते हैं कि अब आप इनको क्या कहेंगे, अपनी बात से फिर जाने वाला कहेंगे, इनको कज़ाब कहेंगे, इनको मुनाफिक कहेंगे, इनको बुज़दल कहेंगे, क्या कहेंगे कि एक दिन इन्होंने एक बयान दिया और अगले दिन अपने बयान से ही जनाब ये तकरीबन फिर गए, थोड़ी सी जुर्रत की लेकिन फिर झाग की तरह बैठ गए। बहरहाल प्यारे भाइयों, ये थी आज की वीडियो। अल्हम्दुलिल्लाह हमने आपको साबित कर दिया है कि ये जो नाम निहाद सरकारी मुसलमान हैं, इनका हमारे प्यारे मज़हब इस्लाम से कोई ताल्लुक़ नहीं। और दरअसल ये लोग कौन हैं? ये वो लोग हैं जिनको हम हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने फरमाया बदज़ात फ़िरका मौलवियाँ। और क्यों फरमाया? इसलिए कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें पहले ही बतला दिया था कि ये मखलूक बदतरीन मखलूक होगी, फितने इन्हीं से उठेंगे और इन्हीं की तरफ लौटा दिए जाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, इसके साथ ही प्यारे भाइयों, खाकसार को दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।